दोस्तों नमस्कार। पहाड़ों में इस समय बरसात के बारिश होने के बाद क्या रौनक छाई हुई है। देखिए खेती हो रही है, ये मिर्च की खेती है दोस्तों। देखो कितनी शानदार मिर्च हो रही है। देखिए ये देखो दोस्तों, मिर्च कितनी शानदार मिर्च हो रही है। आगे सारी खेती नज़र आ रही है दोस्तों। क्या खूबसूरत खेती हो रही है दोस्तों। इस साल लगता है काफ़ी अनाज होगा, किसान लोग माला माल हो जाएंगे पहाड़ में दोस्तों। राशन की मुझे लग रहा है ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बारिश खूब हो रही है दोस्तों। इसी तरह से बारिश होती रहे और ये हमारा पहाड़ महकता रहेगा गुलाब की तरह दोस्तों। देखिए दोस्तों क्या छटा और क्या घटा है दोस्तों। धन्यवाद दोस्तों, अगली वीडियो में फिर मिलूँगा।